अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो रिलेटेड है बेनेली TNT 150 के साउंड से रिलेटेड। हमने इस बाइक पे बेनेली TNT 150 पे Akrapovic CBR का एग्जॉस्ट लगाया है, जिसका जो साउंड है एक तो वो भी आपको अभी चेक करवाते हैं, और दूसरा ये फुल सिस्टम है, यानी कि एग्जॉस्ट का पाइप और जो स्लिप ऑन है, ये दोनों चीज़ें ही जो है वो इंस्टॉल की गई हैं। इस बाइक की परफॉर्मेंस में काफ़ी मैसिव डिफरेंस आया है इसके बाद। वो भी लाइट भी ऑन स्टार्ट कर।